स्टॉक में हमारे पास ओरिजिनल जी पास कंपनी का हेयर व्यूज आया है, ज़बरदस्त क्वालिटी का रोटेटिंग ब्रश है। दोनों साइड से ये रोटेट कर सकते हो आप, इससे हेयर व्यूज वगैरह भी बना सकते हो और बाल भी जो है इसका ब्रश कर सकते हो। इसमें यहाँ से आपको 3 मूड्स मिल जाएंगे, कूल, वार्म और हॉट, तीनों ऑप्शन आपको यहाँ से मिल जाते हैं। इसको आप यहाँ से रोटेट कर सकते हो, ये आप चेक कर लो, ये इसकी रोटेटिंग है, ठीक है। ये एक साइड से भी और दूसरी साइड से, लेफ्ट और राइट दोनों आप इसको रोटेट कर सकते हो। इसके साथ आपको 2 ब्रश मिल जाते हैं, ये 50 mm का है और ये 40 mm है। यहाँ पे इसके बटन होते हैं, इसको प्रेस करो और खींचो ऊपर की तरफ, ये ओपन हो जाते हैं, ठीक है। यहाँ से बटन प्रेस करने से ये आप लॉक कर सकते हो, ठीक है। ये अभी लॉक हो गया है। हाई क्वालिटी का ओरिजिनल जी पास का है, 2 साल आपको इसके साथ वारंटी मिल जाएगी। पूरी पाकिस्तान में आप इसकी क्लेम कर सकते हो। इस तरह की इसकी पैकिंग होती है और ये इसका मॉडल नंबर है। जिसको भी चाहिए अभी ऑर्डर प्लेस करो और अपने लिए फ्री होम डिलीवरी मंगवाओ।